शामिल करते हैं तरंडा मोहम्मद पनाह मोहम्मद समीउल अब्बासी से बाहावाला फ्लड एरिया विजिट। लियाकतपुर दरिया चनाब और सिंध में बड़े रेले की मुतवक्के आमद के पेश नज़र हिलाल अहमर की टीम ने मिंचना बंद दरियाई बेल्ट और फ्लड रिलीफ कैंप का विजिट किया। हिलाल अहमर के रुकन ने दौरे के दौरान इंतजाम का जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद इब्राहिम हेलादी खर और रेस्क्यू एंड सेफ्टी ऑफिसर मोहम्मद इमरान साजिद ने इन्हें ब्रीफिंग दी। असिस्टेंट कमिश्नर का कहना है कि बड़े सैलाबी रेले की आमद पर तमाम तैयारियां मुकम्मल हैं और दीगर महकमों के अफराद भी मौका पर मौजूद थे।